नमस्ते। हाथ की उंगलियों में या पैर में या शरीर के कोई भी जॉइंट में बार बार कट कट की आवाज़ आती है चलते समय, उठते समय, बैठते समय या काम करते समय। तो हम घरेलू उपचार में क्या कर सकते हैं? पोई होती है, पोई के पान मिलते हैं, तो उस पोई के पान की पेस्ट बना ले और जिस भाग में बार बार कट कट की आवाज़ आती है उस भाग पर उसका लेप लगा ले। जितना समय हो 20 मिनट से लेकर 2 घंटे तक लेप लगा सकते हैं, फिर उसे धो लें। इस तरह करने से वहाँ की मांसपेशियों में रक्त परिभ्रमण अच्छे से होगा और वो आवाज़ धीरे धीरे कम होगी। या फिर कैल्शियम की कमी है तो आप कैल्शियम बढ़ाने के लिए भोजन में उसका समावेश केला है या फिर सिंघोड़ा है, रागी है, किसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। इसी के साथ फिर मिलेंगे। अस्तु।